उठा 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 गड्डी चढ़ जाती है। अब एक मन से पूछे ना क्या क्या हाल है उसकी। वो सुबह से ही तैयार किया गड्डी चढ़ जाती है। हट के बोल दो एक में बंदे को छेड़े ना तो कितने मिल जाते हैं। मजा नहीं आता है। मैं अपने सिस्टम बस वही चलता है। एक्सीडेंट की गाड़ी तैयार करके कोई पता भी चलना है कि नहीं देखना तो तभी नहीं लेट करते हैं।
जो काम होने वाला है खाली टाइम में वो सब काम तैयार कर दो, है ना। प्लांट कौन सा है? 11 बजे बताते, 12 बजे बताते। डालना थोड़ा दबा डालना नहीं मिल रही अंदर सारी कार ढूंढ रहे हो।
पीछे में से इंजन मिस्त्री इंजन बंद करते हैं मिस्त्री के साथ में मतलब टायर के ऊपर खोल ले उसके बाद ऑयल चेक कर ले जरा कोई नहीं मैं चेक कर जिसकी किस्मत है चल रहा है कि नहीं है। 5 चक्कर मार दिया कितनी आई ना 5 चक्कर मार दिया तक समझ लो फिर ये मान लेना अपना जो होता है वो स्टैंड होता है 3 चक्कर और मारेगा तेल पलटी चलो इधर और थोड़ा बस छह बार ऊपर 6 बार नीचे इंजन टाइमर घुमा रहा। बताओ बंदे को कितना परेशानी होगा है न मानने वाला जब भी 2 दिन गाड़ी तैयार कर दिया। पीछे की कैमरा सीट निकाल गाड़ी ना रखे हो नहीं मिला पूछ लो कोई नया टाक नीचे ना रखा है। चलो ओके बोल दिया डबल को चेक कर बोल तो ठीक है चला इसको नंबर पे मेरे गुरमीत को फ़ोन भी किया उसी टाइम ऐसी ऐसी बात हो गया मेरा कोई दिक्कत नहीं चेक कर लिया। और चलो देखो चलो अभी क्या घुमाना पड़ेगा तो आज से पन्ना करवा दिए मैंने आज जा रही ठीक है नोट भी ऐसे कराइए आई जाती कितना है बता 1000 किलोमीटर में लिख क्या है 10 लीटर है तो क्वालिटी में 2 इंजन करें 2 इंजन कंप्लीट यहाँ पे कंप्लीट भाई भेजता है तो बोलो तो हाँ नाट बोल समाज सफाई सबसे पहले सफाई उससे तरीके से हड़ा जब तक
हाँ तो उस्ताद जी अपना गुरु मंत्र कोई देता नहीं हाँ बैट में उसे जब देख लिया था लोगों को तो धनबाद कितना टाइम जाता गाड़ी में हैं गाड़ी से कितना टाइम जाता है मैं आज रात को बैठूँगा नहीं आज 4 बजे बैठूँगा ना तो कल मैं 1:30 बजे तक चलूँगा ट्रेन से आप जैसे गाड़ी से जाएंगे तो कितना टाइम लगेगा खाने को स्टार्ट में छोड़ देना चाहूँगा लोग ये चैनल में इसी तुम्हें 23 टी-शर्ट लिखी थी बाकी टी-शर्ट में बड़ी तो है छुट्टी बता हाँ थोड़ा रह गया बेटा कोई दिक्कत नहीं है उसमें मेरी तरफ ठीक है उसका ठीक है लोग भाई मांग रहे हैं वो रखता है ना कहना वो नहीं हाँ फिर बाद आगे पड़ता हूँ मतलब बर्बाद करके तो बसरा का ऑफिस में वही है मेन मोड में है जो इधर है सर के जो पार करो फ्लाईओवर चलना नहीं है सर जो ऑफिस अंदर दिया ना जमा कर जाओ अंदर है बाहर में यार्ड ना करना बाहर तो फ्लाईओवर तो अभी बने हैं मेरे हां पैर तो आज अंदर हो गया था वहां से सामान लाना मैं वहीं कल परसों की बात है क्योंकि ये क्या था वो उसको भेज दे वो है ही नहीं यहाँ पे तो मेरे दिमाग में ये रसीद ने आना नहीं था टमाटर वो कहाँ गया आपके पार्टनर आ गया कहाँ गया बस आराम से मनोज भाई थोड़ा सा ना पीछे रखना पीछे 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 नहीं जाना चाहिए इधर घुमाओ यार चल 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 खड़ा कर
लोगों को मसाला चाहिए। अभी एक बाबा पकड़ा गया हाथरस वाला। आपको बताता हूँ। आवाज आ बैठ बैठ गया निकाल दिया। बैठा अरे 3 इंजन 2 इंजनों में गाड़ी अपनी जगह पे चलो क्या खड़ा होता है ड्राइव खड़ा नहीं होता उसे 2 टुकड़े पीछे तो बस समझ लगे होता है वो आए थे रिटेलिंग के लिए पकड़े जाएंगे लेकिन सेल हमने चलेंगे निकालेंगे।
खड़े कर दिए गाड़ी भारत बैंक दुनिया भर